अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू स्ट्रेटेजिक ब्रांड मैनेजमेंट लेक्चर 31. वी हैव ऑलमोस्ट रीच द एंड ऑफ आवर सब्जेक्ट एंड आई होप दैट यू हैव एंजॉयड टिल नाउ एज टू व्हाट दिस ब्रांड मैनेजमेंट इज ऑल अबाउट. टुडे आई विल गिव यू अनदर व्यू पॉइंट ऑफ some other academicians who are big marketing gurus and what they think about this brand management. More or less everybody says the same thing, but they all have their different point of views, and one must as you are all students of this marketing course, you need to know what other people are saying and how they what is their take on such things. So without further ado, I would move on and start the lecture so that we could maximize what is being said by other people and how they think this brand management should be. So we start off with the 10 most valuable brands in 2003. This data was taken from Interbrand Corporation, JP Morgan and Chase and Co. It was published in Business Week magazine on August 4th, 2003, with Coca-Cola standing at number one with $70.45 billion worth. Then it's Microsoft, IBM, GE, Intel, Nokia, Disney, McDonald's, Marlboro, and Mercedes. If you look at the the top 10 valuable brands, Nokia and Mercedes are the two brands which are not from United States, and rest of the brands are from United States of America. So the majority of branding that is done is in United States, but that does not mean that the branding is not done anywhere else in the world, or it does not hold significance. It does hold significance. The reason these brands are from United States is because the size and the magnitude of the country also does matter. The population and the area it covers is immense, and these brands have penetrated into the lives of your common man through around the globe. That is why they are the most valuable brands. If you look at their balance sheets, if you can get your hands onto them, you would see that majority of these brands earn more than what they earn inside the United States. So it paints a very different picture when you look at their balance sheets, and it is very interesting. So anytime if you could you are googling, you can get their old annual reports online, and you can go through them. Now the scorecard shows the 100 global brands that have a value greater than $1 billion. The brands were selected according to two criteria. They had to be global in nature, driving 20% or more of sales from outside their home country, and there also had to be publicly available marketing and financial data on which to base the valuation. So this was the criteria of making this list. ठीक है कि जो वैल्यू है वो 100 बिलियन डॉलर से, ये वन बिलियन डॉलर से ज़्यादा होनी चाहिए, और उसमें जो उनकी जो सेल्स है वो 20% से ज़्यादा जो सेल्स है वो अपने होम कंट्री से बाहर से हो. ठीक है, और जो है उनका जो डेटा है वो पब्लिकली अवेलेबल हो, ताकि जो है आप उसकी वैल्यूएशन प्रॉपर कर सकें. 2002 में अगर आप देखें तो तब भी ज़्यादा उसमें चेंज नहीं है. इसमें
इंटेल आ जाता है, नोकिया इज अप एट 6, यहाँ पे भी 6 है, लेकिन जो वैल्यू है इट हैज़ इंक्रीज्ड, ठीक है ना। कोक इज 70.45 वेयर एज यहाँ पे 69.6 है, मर्सिडीज इज 20.0, 21.4 यहाँ पे है। सो इसलिए जो है उन्होंने क्या किया है कि इन्होंने इंटर ब्रांड ने ये असेसमेंट की है कि कौन कितना उसमें इंक्रीज है या डिक्रीज है। सो आप ये देखेंगे देर इज अ सिग्निफिकेंट इंक्रीज इन 2003 गो के, वो आपको पॉइंट्स में लग रहा है, बट इवन देन वो जो पॉइंट्स हैं इज यू नो बिलियंस ऑफ डॉलर्स वी आर टॉकिंग अबाउट, ठीक है। सो इंटर ब्रांड्स असेसमेंट इज ऑफ ब्रांड पावर, द फुलेस्ट पॉसिबल व्यू ऑफ ईच ब्रांड स्ट्रेंथ्स एंड पोटेंशियल एज अ मार्केटिंग एंड फाइनेंशियल एसेट, ठीक है। क्योंकि जेपी मॉर्गन जो है वो डिफरेंट लोगों के पोर्टफोलियो मैनेज करता है, कंपनीज के पोर्टफोलियोज मैनेज करता है इन टर्म्स ऑफ देयर इन्वेस्टमेंट्स। तो उनका काम ही ये है, अगर वो इस किस्म की स्टडीज ना करें दे कुड नॉट मेक मनी, ठीक है। इस तरह जो है 2003 में जो है अगर आप देखें तो यू हैव नाउ यू नो टॉप वोट्स जो गए हैं लोगों की तरफ से वो गूगल, एप्पल, मिनी, कोका कोला, सैमसंग, आइकिया, नोकिया, नाइकी, सोनी, स्टारबक्स, ठीक है ना। तो लोगों से जो है उन्होंने डिफरेंट जगह से वोटिंग कराई कि व्हाट आर द टॉप ब्रांड्स दैट यू थिंक शुड यू नो बी देयर। तो उन्होंने लोगों ने ये जो है उन लोगों की तरफ से ये वोट्स जो है आए हैं, ठीक है। सो यहाँ पे जो है वो कोक नहीं है बट गूगल है, एप्पल है जो कि पिछली लिस्ट में आपको नहीं नजर आया, मिनी आ गई है, मिनी कूपर जिसका आपसे मैंने केस स्टडी भी शेयर की थी। फिर कोक जो है वो नीचे आ गया है एट नंबर 4, एंड देन यू सी अ न्यू एंट्रेंट दैट इज सैमसंग, देन वी हैव आइकिया, नोकिया इज देयर, नाइकी इज अनदर एंट्रेंट, सोनी इज अनदर एंट्रेंट, एंड देन इट्स स्टारबक्स। तो लोगों को, और ये जो रिस्पोंडेंट्स थे ये तकरीबन 4009 रिस्पोंडेंट्स थे जिनसे ये डेटा कलेक्ट किया गया और उनकी वैल्यूएशन की गई। अब जो है व्हाट इज अ प्रोडक्ट, कॉटलर्स 5 लेवल 2 अ प्रोडक्ट आर कोर बेनिफिट, जेनरिक प्रोडक्ट, एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट, ऑगमेंटेड प्रोडक्ट एंड पोटेंशियल प्रोडक्ट। ये आपने जो है मार्केटिंग मैनेजमेंट में आपने ये पढ़ा होगा, ठीक है। ये इवन जो प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग है उसमें भी ये सारी चीज़ें हाईलाइट हुई हुई हैं। अब कोर बेनिफिट जो है वो क्या है फॉर अ प्रोडक्ट, इज के इट्स अ फंडामेंटल नीड और वांट दैट कंज्यूमर सेटिस्फाइड बाय कंज्यूमिंग द प्रोडक्ट और सर्विस, ठीक है। दिस इज जस्ट अ रिविजन टू वॉट जो आप पढ़ चुके हैं ऑलरेडी इन द प्रीवियस सेमेस्टर आई गेस। जेनरिक प्रोडक्ट क्या है कि इट इज अ बेसिक वर्जन ऑफ द प्रोडक्ट कंटेनिंग ओनली दोज एलिमेंट्स एब्सोल्युटली नेसेसरी टू फंक्शन, नॉट डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स। इसमें पॉइंट्स ऑफ डिफरेंशिएशन जो हैं वो नहीं है, ठीक है। इसमें बेसिक्स जो हैं वो दे आर देयर, देयर इज नो पॉइंट्स ऑफ पैरिटी आर देयर बट नो डिफरेंशिएशन। एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट जो है ओके, सो नाउ व्हाट इज एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट, इट्स द एट्रीब्यूट्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स दैट बायर्स नॉर्मली एक्सपेक्ट एंड एग्री टू व्हेन दे परचेज अ प्रोडक्ट। जैसे कुछ एक्सपेक्टेशंस होते हैं, कुछ करेक्टरिस्टिक्स जो के बायर्स को चाहिए होते हैं वो आप एग्री कर जाते हैं और कि वो उसमें हैं एंड देन यू बाय इट, ठीक है। इसमें अभी कोई प्रेफरेंस की बात नहीं आ रही है, ठीक है। आप एक आपकी एक एक्सपेक्टेशन है जो कि वो पूरी हो रही है जिसके लिए आप ये काम कर रहे हैं या आप वो चीज़ ले रहे हैं अपनी नीड को फुलफिल करने के लिए। ऑगमेंटेड में क्या कह रहा है कि जी एडिशनल प्रोडक्ट एट्रीब्यूट्स बेनिफिट्स और रिलेटेड सर्विसेज दैट डिस्टिंग्विश द प्रोडक्ट फ्रॉम कॉम्पिटिटर्स। यहाँ पे जो है आप जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अब ब्रांडिंग की तरफ आ रहे हैं कि जी आप जो है पॉइंट्स ऑफ डिफरेंशिएशन लेके आ रहे हैं, आप बेनिफिट्स और एट्रीब्यूट्स की बात कर रहे हैं जो कि आपकी प्रोडक्ट को
किसी कंपटीशन की प्रोडक्ट से अलग कर रहा है, ठीक है, वो पैकेजिंग, नेम, लोगो, साइन किसी तरीके से भी हो सकता है, ठीक है, कोई सेकेंडरी एसोसिएशन हो सकती है, ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें शामिल हैं। एंड देन पोटेंशियल क्या है कि ऑल दी ऑगमेंटेशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन दैट अ प्रोडक्ट माइट अल्टीमेटली अंडरगो इन द फ्यूचर, वो सारी चीज़ें जो आप एंटिसिपेट कर रहे हैं, डिफरेंशिएशन, बेनिफिट्स, एट्रीब्यूट्स, वो सारी, ठीक है ना, जो फ्यूचर में हो सकती हैं, वो जो है एक आपकी पोटेंशियल प्रोडक्ट बन जाती है। अब जिस तरह जो है गाड़ी के अंदर सेंसर्स आ गए, ठीक है ना, उन सेंसर्स का क्या काम है कि वो आपको जो है कोलिजन अलर्ट बताते हैं, अगर कोई गाड़ी आपके गाड़ी के करीब आ जाएगी, ठीक है ना, तो वो फौरन एक अलर्ट जनरेट करेगा और वो जो है एक वॉइस होगी जो कि आपको बताएगी कि कोलिजन अलर्ट है ऑन द लेफ्ट साइड, ऑन द राइट साइड, फ्रॉम रियर, नीट फ्रॉम फ्रंट, ठीक है ना, ताकि आप जो है फौरन अवेसिव एक्शन ले सकें, आप ब्रेक कर सकें, आप टर्न कर सकें, ताकि आपके जो टक्कर है वो ना हो। कहते हैं द बेस्ट एक्सीडेंट इज द वन दैट नेवर हैपन्स, अल्लाह ना करे कि कोई एक्सीडेंट में इन्वॉल्व हो जाए, तो वो कहते हैं कि वो एक्सीडेंट वही अच्छा है जो कि कभी ना हो या कभी ना हुआ हो। तो वो उस चीज़ को लेके दिमाग में वो ये चीज़ बना रहे हैं, तो वो एक पोटेंशियल प्रोडक्ट है कि ये जो है ये सेंसर्स सब गाड़ियों में अवेलेबल होंगे, जो कैमराज हैं वो अवेलेबल होंगे लोग, ठीक है ना, गाड़ी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता टायर पे कम और वो जो है उसके अंदर वो एक तरह के वो बन होंगे प्रोपेलर से होंगे जो कि उसको सरफेस के ऊपर ग्लाइड करने में आसानी होगी, जिस तरह हूवर क्राफ्ट होता है तो वो हवा जो है वो नीचे फेंकता है और वो सरफेस के ऊपर जो है वो फुट डेढ़ फुट ऊपर उड़ता है, ठीक है ना, तो वो पानी पे भी चल जाता है, वो ज़मीन पे भी चल जाता है, तो वो दैट इज़ यू नो वन थिंग विच यू नो वी वुड ऑल बी लुकिंग फॉरवर्ड टू, के जो गाड़ियाँ हैं वो भी कुछ इस किस्म की हो जाएं। उससे एक जो है ज़रा थोड़ा सा नुकसान जो मैं समझता हूँ हो जाएगा अगर ऐसा कुछ हो जाता है कि लोग जो हैं वो सड़कों पे चलना फिर भूल जाएंगे, वो इवन फुटपाथ के ऊपर से भी गुजार के दूसरी तरफ अपनी गाड़ी ले जाया करेंगे और वो जो है कोई लॉ एंड ऑर्डर वाली चीज़ रह नहीं जाएगी, क्योंकि हमारे यहाँ सब्र नाम की तो कोई चीज़ है नहीं, तो हम फौरन ही जो है कोई नया तरीका ढूंढ लेंगे गाड़ी चलाने का, ठीक है। सो यहाँ पे जो है कोर बेनिफिट क्या है, फंडामेंटल नीड है, जेनरिक क्या है वो बेसिक फॉर्म है, एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट में क्या है कि नॉर्मल एक्सपेक्टेशंस हैं, ठीक है, ऑगमेंटेड में क्या है डिस्टिंग्विश्ड प्रोडक्ट है फ्रॉम द कॉम्पिटिशन, वेयर एज पोटेंशियल में क्या है कि इट्स द फ्यूचर दैट यू फोरसी। फिर क्या कहते हैं कि जी व्हाट इज अ ब्रांड, इट इज नॉट सिंपली अ प्रोडक्ट, एनीथिंग ऑफर टू मार्केट फॉर अटेंशन, एक्विजिशन, यूज और कंजम्पशन दैट माइट सेटिस्फाई अ नीड और वॉन्ट। तो ब्रांड जो है खाली प्रोडक्ट नहीं है, ब्रांड जो है इज समथिंग दैट इज ऑफर्ड इन अ मार्केट फॉर अटेंशन, एक्विजिशन, यूज और कंजम्पशन दैट माइट सेटिस्फाई अ नीड और वॉन्ट, दिस इज वॉट अ ब्रांड इज, ठीक है। जो प्रोडक्ट है वो क्या हो सकते हैं, फिजिकल गुड, सर्विस, रिटेल स्टोर, पर्सन, ऑर्गेनाइजेशन, प्लेस और आइडिया। सो प्रोडक्ट विच इज इक्वल टू अ कमोडिटी, ठीक है ना, अ प्रोडक्ट इज अ प्रोड्यूस्ड आइटम ऑलवेज पोजेसिंग दीज कैरेक्टरिस्टिक्स, टेंजिबिलिटी, एट्रीब्यूट्स एंड फीचर्स। प्रोडक्ट में टेंजिबिलिटी है, एट्रीब्यूट्स हैं और फीचर्स हैं। ब्रांड क्या है, ब्रांड इज अ माइंड सेट, ठीक है, इट इज सम ऑफ ऑल कम्युनिकेशंस एंड एक्सपीरियंसेस रिसीव्ड बाय द कंज्यूमर एंड कस्टमर रिजल्टिंग इन अ डिस्टिंक्टिव इमेज इन देयर माइंड सेट बेस्ड ऑन परसीव्ड इमोशनल एंड फंक्शनल बेनिफिट्स। इमेज इन द माइंड सेट, दिमाग में एक आपके इमेज बना हुआ है, ठीक है ना,
based on perceived emotional and functional benefits. ठीक है ना, तो यहां पे आपको ऐसे समझ लीजिए कि जब आप कहीं भी जाते हैं या किसी आदमी के बारे में भी पूछ रहे थे, तो एक अगर आप उसके बारे में किसी आदमी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन लेते हैं किसी से, तो बगैर देखे हुए आपके दिमाग में एक इमेज बन जाता है उसका कि वो कैसा होगा. फिर जब आप उसको देखते हैं तो कभी ठीक होता है कभी नहीं होता है. ठीक है ना, जो खाका बना हुआ होता है वो कुछ और होता है, बंदा जब आप देखते हैं तो वो कुछ और होता है. लेकिन आपको उसके कुछ जो है एट्रीब्यूट्स आपको पता चल जाते हैं कि उसको क्या अच्छा लगता है क्या अच्छा नहीं लगता, वो किस किस्म डीलिंग किस तरह करता है. ठीक है ना, किस टाइम पे ऑफिस आता है, उसके एटीट्यूड क्या है लोगों की तरफ, वो सारी बातें आप पता करके एक जाते हैं. तो उस माइंडसेट को जो एक दफा बन जाता है उसको अब वो कॉम्प्लीमेंट करता है या वो जो है उसको बिल्कुल डिसरिगार्ड कर देता है, ये आपकी मुलाकात के बाद ही असर्टेन हो सकता है. तो ब्रांड निकला कहां से, एक ओल्ड नॉर्स लैंग्वेज में से. वहां पे क्या था, ब्रांडर कहते थे और ब्रांडर का मतलब है टू बर्न. और क्या था कि जी वो अपनी लाइव स्टॉक जितने जो मवेशी थे माल मवेशी उनको जो है वो बर्न करके उस पर कोई निशान लगा देते थे, तो वहां से ये ब्रांडर वो कहलाता था, वहां से ये वर्ड ब्रांड निकला. ठीक है, अब क्या है कि हेरिटेज जो वो है हमारा, उसी को अगर हम ब्रांड को ही वहीं से ही अगर हम फॉलो करें तो वो उसका मतलब है, इट इज़ अ मीन टू डिस्टिंग्विश गुड्स फ्रॉम वन प्रोड्यूसर वर्सेस अनदर. के पुराने ज़माने में लोग जो है ब्रांड क्यों करते थे, ताकि एक प्रोड्यूसर दूसरे प्रोड्यूसर से अपनी प्रोडक्ट को अलग बता सके, लोग जो है वो टेस्ट करें तो उनको पता चल जाए कि यार ये कैसे है. ठीक है, सो ये एक बहुत बड़ा इशू था कि मिक्स ना हो जाए चीज़ें, तब भी लोग जो है अपनी चीज़ों को अलग पोर्ट्रे करना चाह रहे थे और दिखाना चाह रहे थे. जिस तरह आप जो है जाते हैं ना दो रेस्टोरेंट्स जो उसमें सेम टेस्ट नहीं होता, अलग अलग होता है. इट मे बी यू नो द सेम डिश बट द टेस्ट वुड बी डिफरेंट. ठीक है जी, जो अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन है वो क्या कहता है कि नेम टर्म साइन सिंबल और डिजाइन और अ कॉम्बिनेशन ऑफ देम इंटेंडेड टू आइडेंटिफाई द गुड्स एंड सर्विसेज ऑफ वन सेलर और ग्रुप ऑफ सेलर्स एंड टू डिफ्रेंशिएट देम फ्रॉम दोज ऑफ कॉम्पिटिशन. ठीक है जी, इसको जो है ब्रांडिंग कहते हैं. सो AMA डिफाइंस अ ब्रांड वर्सेज अ ब्रांड. What does AMA definition leave out? उसमें क्या चीज़ है जो AMA ने छोड़ दी है? तो वो केलर ने उसको जो हमने बुक पढ़ी है उसमें उसने डिफाइन किया, और वो कहता है कि अ प्रोडक्ट बट वन दैट एड्स अदर डायमेंशंस दैट डिफ्रेंशिएट इट इन सम वे फ्रॉम द अदर प्रोडक्ट डिजाइन टू सेटिस्फाई द सेम नीड. ठीक है ना, इट शुड हैव अ रैशनल एंड टेंजिबिलिटी, इट शुड हैव अ सिम्बॉलिक इमोशनल एंड इंटेंजिबिलिटी फॉर अ सर्विस. जो नीड को जो है डिफ्रेंशिएट करे दूसरी प्रोडक्ट से, लेकिन वो ऐसी डिजाइंड हो कि उसमें कोई रैशनैलिटी हो और टेंजिबिलिटी हो, और दूसरी तरफ अगर वो इंटेंजिबल है तो उसमें सिंबॉलिक और इमोशनल एस्पेक्ट जो है वो शामिल होना जरूरी है. तो साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स टू अ ब्रांड कैन बी एज इंपॉर्टेंट एज अ फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स. ठीक है जी, तो साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स और फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स जो है उन दोनों का होना जरूरी है इन दिस ब्रांड. तो अगर आप वापस आए
तो अब आप ये देखें कि सम ऑफ ऑल कम्युनिकेशंस प्रोडक्ट में नहीं है, ठीक है, उस माइंड सेट के अंदर वो कहता है कि सम ऑफ ऑल कम्युनिकेशन एंड एक्सपीरियंसेस रिसीव्ड बाय द कंज्यूमर एंड कस्टमर्स रिजल्टिंग इन अ डिस्टिंक्टिव इमेज इन देयर माइंड सेट बेस्ड ऑन परसीव्ड इमोशनल एंड फंक्शनल बेनिफिट्स। तो परसीव्ड इमोशनल और फंक्शनल बेनिफिट्स दोनों को उसमें उन्होंने हाईलाइट किया। अब व्हाई डज अ ब्रांड मैटर फॉर मैन्युफैक्चरर्स, इट सिंप्लीफाइज हैंडलिंग और ट्रेसिंग, इट हैज गॉट लीगल प्रोटेक्शन ऑफ यूनिक फीचर्स, इट यू नो सिग्नल्स क्वालिटी लेवल टू सेटिस्फाइड कस्टमर्स, इट इज अ मीन्स ऑफ एंडोइंग प्रोडक्ट विद यूनिक एसोसिएशन। अब जो है मैन्युफैक्चरर्स को ये ब्रांड जो है वो क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि जी उसको सिंपल है, उसको हैंडल करना और ट्रेस करना सारे सिलसिले में, उसके जो पार्ट्स वगैरह हैं वो आप आराम से आइडेंटिफाई कर लेते हैं, आप जो है उसको प्रोटेक्ट कर लेते हैं फ्रॉम ट्रेडमार्क्स इन फॉर्म्स ऑफ पेटेंट्स, ठीक है ना, और फिर जो है यू हैव यू नो उनको जो है आगे आप लाइसेंस कर देते हैं, आप उनको जो है फ्रेंचाइज कर देते हैं, तो वो आपके लिए वो एक लीगल प्रोटेक्शन का बायस बन जाते हैं और आपको प्रॉफिटेबिलिटी होती है बिकॉज दे आर यूनिक इन नेचर। फिर वो सिग्नल ऑफ क्वालिटी है लोगों के लिए, ठीक है ना, कस्टमर्स के लिए, तो एक सेटिस्फैक्शन लेवल बन जाती है, एक ट्रस्ट जो है वो बिल्ड हो जाता है, और फिर लोगों उसके साथ जो है यूनिक एसोसिएशंस जो हैं वो ऑटोमेटिकली वो बिल्ड होने लग जाती हैं, और यू नो आपके जो चैनल हैं वो भी आपके लिए काम करना शुरू कर देती है, और फिर आपकी कंपेटिटिव एडवांटेज होती है क्योंकि पॉइंट्स ऑफ डिफरेंशिएशन दूसरे ब्रांड्स के साथ ज़्यादा होते हैं, ठीक है, और फाइनेंशियल रिटर्न्स फिर इन रिटर्न ज़्यादा हो जाती हैं, प्रॉफिट्स जो हैं वो मल्टीप्लाई होने शुरू हो जाते हैं। कंज्यूमर की बात है, आप जो है उसको दूसरों से फौरन अलग कर सकते हैं, आईडी जो है उसका आइडेंटिफिकेशन है जो प्रोडक्ट्स हो उसकी वो बहुत आसान हो जाती है उनके लिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी को असाइन कर सकते हैं आप मेकर के लिए, लोगों को फौरन पता चलता है कि जी ये सोनी है या हिटाची है या तोशीबा है या एप्पल है, टोयोटा है, सैमसंग है, तो वो जो है आप फौरन असाइन कर देते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो जो जो मेकर ऑफ दैट प्रोडक्ट वो उस उसके साथ एक रिलेशनशिप बढ़ जाती है, रिस्क जो है आपका वो कम हो जाता है क्योंकि आपको पता होता है कि ये जो कंपनी है वो कौन सी है, तो आप उस हवाले से फिर उस पर उतना ही ट्रस्ट करते हैं और वो रिस्पॉन्सिबल समझते हैं कि वो कंपनी उसके लिए है। आपकी जो नई प्रोडक्ट को ढूंढना उसको और इस्तेमाल करने की जो सर्च कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो इफ़ यू नो दैट ब्रांड और समबडी हैज़ यू नो रिकमेंडेड इट टू यू, तो आपकी जो कॉस्ट है ऑफ सर्चिंग अ प्रोडक्ट और अ ब्रांड टू फुलफिल दैट पर्टिकुलर नीड वो मिनिमाइज हो जाती है। फिर एक प्रॉमिस है, एक बॉन्ड और पैक्ट है, वो आपकी उस प्रोडक्ट के साथ बन जाती है। इट इज़ अ सिम्बॉलिक डिवाइस, वो जो है हमेशा आपको एक सेल्फ सेटिस्फैक्शन देते हैं, एंड इट इज ऑलवेज अबाउट क्वालिटी। तो जो प्रोडक्ट्स हैं वो एक खाली जगह पे तो नहीं ना होती, मकसद उसके लिए कोई ना कोई होना चाहिए ना जो उसको उस प्रोडक्ट को खरीदे, खाली वॉइड में ये काम नहीं हो सकता, और जो उन प्रोडक्ट्स को या ब्रांड को आप खरीदते इसलिए ही हैं ताकि आप उनसे जो है उनके साथ आपका कोई रिलेट आप उसके साथ कर सकते हैं, आप उसकी वो आप उसको ऑफ वैल्यू समझते हैं, ठीक है ना, यू वुड जस्ट बाय अ प्रोडक्ट अगर आप को जो है वो इट्स नॉट ऑफ वैल्यू टू यू, अगर आप उस ट्रस्ट की बात ऐसे समझ लें कि आप चावल अगर आपने खरीदने तो आपकी मदर ने या फादर ने आपको कहा कि यार ये चावल ले आओ जाके, तो बासमती लेके आना, तो आप जो है वो गए और दुकान से जाके आपने, अब वो बासमती क्या है, उसकी क्या ग्रेडिंग है, यू आर नॉट यू नो इंटरेस्टेड, आपको कहा गया कि बासमती चावल लेके आने 1 किलो 2 किलो 5 किलो वट एवर द केस, और एक जो है वो आपके वालिद या आपकी वालदा आपको पैसे दे के कहते हैं कि गार्ड के जो है ना बासमती लेके आना है तुमने 5 किलो,
तो नाउ यू नो वो एक क्योंकि एक ट्रस्ट है, एक प्रॉमिस है गार्ड का और एक वो रिलेशन बन चुका है, तो जो सर्च कॉस्ट है वो मिनिमाइज हो चुकी है. तो वहाँ पे आप जो है जाके वो गार्ड के 5 किलो का पैक या 2 किलो का पैक या किलो का पैक जो है वो जो भी आपको कहा गया वो आप उठा के लेके आएंगे. सो वो जो है दैट इज ऑफ वैल्यू टू यू और योर पेरेंट्स. ठीक है जी. तो इट इज अ क्रेडिबल गारंटी. तो रिलेटिव ब्रांड डिस्टिंक्शन क्या कहती है कि द मोर डिस्टिंक्टिव और डिफरेंट अ ब्रांड इज इन द कंज्यूमर्स माइंडसेट द स्ट्रॉन्गर ब्रांड प्रेफरेंस बिकम्स. दिस इज क्रिटिकल टू कीपिंग कॉम्पिटिशन फ्रॉम द कंज्यूमर्स कंसिडरेशन. वो जितना डिस्टिंक्ट होता है ना ब्रांड के जो एट्रीब्यूट्स हैं या वो बेनिफिट्स हैं, उतना ही वो जो है माइंड सेट में एक स्ट्रॉन्ग ब्रांड की प्रेफरेंस बन जाती है. ब्रांड वुड हैव अ स्पेशल प्लेस. ठीक है. तो ये जो है इट इज़ वेरी क्रिटिकल कि वो जो एक स्पेशल प्लेस जो है वो क्रिएट हो जाए आपके कंज्यूमर के माइंड में, ताकि जो है वो आपका जो कॉम्पिटिशन है उसको सोचे भी ना. जिस तरह जो है अगर आपने एवरीथिंग गोज वेल तो वो आप कहेंगे कि जी ओके मुझे जो है सोनी का टीवी लेना है. देर इज नो अदर वे. मकसद कि आपको कोई कहे कि जी आप एको स्टार ले लें या आप सैमसंग ले लें या एलजी ले लें, नहीं. क्योंकि आपके माइंड सेट में वो एक बड़ी स्ट्रॉन्ग जगह उसने जो है ऑक्यूपाई की हुई है. या आपने वायो का लैपटॉप लेना है या आपने एप्पल का आईपैड लेना है. आपको यू डू नॉट वॉन्ट एनी अदर टैबलेट. दिस इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग एसोसिएशन दैट यू हैव विद दैट ब्रांड इन टर्म्स ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट. सो प्रोडक्ट आर जस्ट कमोडिटीज who which do not have any difference except for the price. Then brand name, they are well known and you know, but they are similar in the respect to products. Phir their brand, the brand which is distinctive, and then there is a strong brand which is perceived by the consumer as unique. Matlab wo jo hai यहाँ पे जो उसके साथ जो है ना सारे ब्रांड्स एक दूसरे से जो है वो अलग ज़रूर होते हैं, लेकिन जो स्ट्रांग होता है वो कंज्यूमर के माइंड में होता है. बिकॉज द ब्रांड्स वुड हैव यू नो द सेम फीचर्स इफ दे आर यू नो मोर और लेस द सेम फीचर्स इफ दे आर फाइटिंग इन द सेम कैटेगरी. सो ओवर हेयर जो स्ट्रांग ब्रांड है वो क्योंकि कंज्यूमर समझता है कि वो यूनिक है, इसलिए यू नो उसने वही ब्रांड लेना है. जिस तरह जो है अगर आप देखें तो फॉर द टॉप स्लॉट्स इन यू नो मोबाइल फोन्स HTC, सैमसंग, एप्पल, नोकिया, मोटोरोला, LG, दे आर ऑल फाइटिंग फॉर द सेम टॉप स्लॉट. ठीक है ना. बट इट इज़ द कंज्यूमर विच डिसाइड्स कि कौन सा ब्रांड जो है वो टॉप स्लॉट के लिए अप्रोप्रिएट है. बिकॉज जो नंबर ऑफ यूनिट्स सोल्ड हैं वो आपको बताते हैं कि विच हैज़ टेकन द लीड. आप लाख जो हैं उनके जो हैं कंपैरेटिव्स कर करके जो हैं वो पब्लिश करते रहें, लेकिन जो लोग हैं उनके जहन में जो चीज़ बैठी हुई होगी वो उसी हिसाब से उसको रेट करेंगे. देर आर वेरी फ्यू पीपल जो कि आपका जो रेटिंग है उसको देखेंगे और उसके बाद उसमें दे वुड डू समथिंग. ठीक है जी. तो डिफरेंशिएशन और रेलेवेंस जो है आर द की ओवर हियर. अब अगर आप वो जो इन दोनों को मैच करें तो कॉटलर ने आपको 5 levels ऑफ अ प्रोडक्ट दिए और टिमथी डी एनिस ने आपको ब्रांड डिस्टिंक्शन दी विच लाइक ए प्रोडक्ट कम्योडिटीज ब्रांड नेम ब्रांड एंड स्ट्रांग ब्रांड. सो यू आर यू नो प्रोडक्ट एंड कमोडिटीज आर यू नो योर कोर बेनिफिट एंड जेनरिक प्रोडक्ट्स. देन यू हैव एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट जो के विच इज़ यू नो कनेक्टेड टू योर ब्रांड नेम.
ठीक है, देन ऑगमेंटेड प्रोडक्ट इज अ ब्रांड विच इज डिस्टिंक्टिव एंड योर पोटेंशियल प्रोडक्ट इज स्ट्रॉन्ग ब्रांड परसीव्ड बाय कंज्यूमर एज यूनिक. सो इनको अगर आप मैच करें तो ये दिस इज हाउ यू नो द फाइव पॉइंट्स ओवर हेयर वुड मैच विद दीज फोर पॉइंट्स ऑन द राइट हैंड साइड. सो वॉट मेक्स द बेस्ट ब्रांड्स? पहले सोर्स ऑफ कंपनी वेल्थ फॉर जनरेशन, इंप्रूव्स विद एज, डिवेलप क्लियरली डिफाइंड पर्सनैलिटीज, डिवेलप अफेक्शन एंड लॉयल्टी ऑफ द पब्लिक, बिकम पेरेंट्स टू सब ब्रांड्स एंड ब्रांड एक्सटेंशंस. तो पहले तो सबसे ये कि वो कंपनी की प्रॉफिट जनरेट करता है. बेस्ट ब्रांड्स जो हैं वो क्या करते हैं कि कंपनी के लिए प्रॉफिट जनरेट करते हैं, और उम्र के साथ साथ यानी एज दे ग्रो वो जो है इम्प्रूव करते हैं, ठीक है ना, और अपने लिए वो जो है क्लियरली डिफाइंड पर्सनैलिटीज जो हैं वो सामने आ जाती हैं इनको देखते हैं जब आप. तो फिर वो जो है एक अफेक्शन और लॉयल्टी जो है वो लोगों के साथ उनकी बन जाती है, ठीक है ना, क्योंकि लोगों को हमेशा प्रॉब्लम होती है इसमें. अफेक्शन एंड लॉयल्टी जो है सबसे ज़्यादा अगर आप देखें तो फार्मास्यूटिकल में बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि लोग जो है इनको जो दवाई इस्तेमाल कर रहे होते हैं और उससे उनको जो है वो ठीक हो जाते हैं, तो उनकी एक अफेक्शन और लॉयल्टी उससे बन जाती है. और आपने देखा होगा कि हम लोग जो है फ़ौरन अगर कोई कहता है कि यार मुझे जो है ना वो कंधे में दर्द है, तो आप उसको फ़ौरन कहेंगे यार एक पॉन्स्टन की गोली खा लेना, पॉन्स्टन फोर्ट, ये तेरा काम हो जाएगा. और वो कहेगा कि यार मैंने तो खाई थी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा. ये कैसे हो सकता है यार, मैं तो जब भी खाता हूँ तो वो मेरा दर्द तो ठीक हो जाता है, ठीक है ना. सो आपके लिए जो है वो एक अफेक्शन और लॉयल्टी आपकी तो बन गई, तो दूसरे की नहीं बन रही, और आप जो है यू आर सरप्राइज्ड कि अगर जो चीज़ मेरे लिए ठीक है वो उसके लिए क्यों नहीं ठीक हो सकती. सो यहाँ पे आके जो है वो एक क्वेश्चन मार्क बन जाता है, विच इज़ यू नो लाइक आदमी सोच में पड़ जाता है कि ये कैसे हो रहा है, ठीक है. और फिर जो है आप जो है सब ब्रांड्स और ब्रांड एक्सटेंशंस जो हैं बनाते हैं आप दूसरी कैटेगरीज में, यू नो यू स्टार्ट मूविंग इनटू अदर कैरेट, और इस तरह वो एक इमोशनल टूल बन जाते हैं. तो जिस तरह मैंने अभी आपसे पिछले लेक्चर में आपसे बात की थी सूफी की, कि उन्होंने जो है क्या किया कि सूफी में उन्होंने ब्रांड एक्सटेंशंस की हैं, फिर उन्होंने जो है कैटेगरी एक्सटेंशंस की हैं. सो वो जो है इट वाज ऑल बट नेचुरल, क्योंकि अब वो दे हैव थिंक कि दे आर मैच्योर इनफ इन द मार्केट एंड दे हैव यू नो अ फॉलोइंग बाय द पब्लिक. फिर जो है ट्रूली अंडरस्टूड ब्रांड आर द थिंग्स विच पेट्रोल द बाउंड्री बिटवीन पीपल एंड द वर्ल्ड आउटसाइड देम. अब जो है जो ब्रांड्स जिनकी नॉलेज रेलिवेंट होती है एंड यू नो पीपल हैव इनफ नॉलेज ऑफ देम, वो जो है वो एक बाउंड्री जो लोगों के दरमियान और जो दूसरा दूसरे कंपटीशन या जो वर्ल्ड अराउंड देम है उसके दरमियान वो पेट्रोल कर रहे होते हैं. वो दे आर ऑलवेज विजिलेंट कि कोई और कंपटीशन जो है वो आके उनके कंज्यूमर्स को बहकाए ना कि वो और दूसरे ऑल्टरनेट को ट्राई करें. दे ऑलवेज ट्राई टू रिमेन रेलिवेंट टू देयर कस्टमर्स. जिस तरह अगर आप ये सूफी की हमने बात की, तो जो सूफी ऑयल को लोग फॉलो करते हैं, जो लेते हैं और जो नो इस्तेमाल करते हैं, सूफी वुड नेवर वांट कि वो जो है हबीब कुकिंग ऑयल लेने लग जाएं या रफान लेने लग जाएं या डालडा लेने लग जाएं. तो सूफी वुड नेवर वांट के जो उसके कस्टमर्स हैं ना वो जो है हबीब कुकिंग ऑयल या रफान कुकिंग ऑयल या डालडा जो है वो यूज़ करने लग जाएं. तो वो हमेशा जो है दे वुड कम अप विद यू नो डिफरेंट सॉर्ट ऑफ कम्युनिकेशंस एवरी टाइम सो दैट यू नो देयर कंज्यूमर्स आर रिमेन एंगेज्ड विद सूफी कुकिंग ऑयल. तो वो किसी और जो है कंपटीशन की तरफ ना देखें एंड जस्ट टू मेक देमसेल्व्स यू नो रेलिवेंट और रिमेन रेलिवेंट इन द माइंड्स. तो वो जो है डिफरेंट एक्सटेंशंस लेके आ जाएंगे, जिस तरह सूफी कनोला ऑयल आ गया, सूफी सनफ्लावर ऑयल आ गया, सूफी ठीक है ना कॉर्न ऑयल आ गया. सो दीज आर द टाइप ऑफ यू नो एक्सटेंशंस दैट दे वुड कम अप.
सो दैट यू नो दे शुड रिमेन रेलिवेंट, ताकि लोगों की जो नीड्स हैं वो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वो चेंज होती जाती हैं, तो वो उन नीड्स को फुलफिल करते रहें, रादर देन दोज पीपल यू नो टेकिंग द और चूजिंग देयर ऑल्टरनेट्स. तो अ ब्रांड विद एन इमोशनल डिफरेंस कैन पोटेंशियली कमांड अ प्रीमियम फॉर एवर. और जो इमोशनली अटैच हो जाता है ना ब्रांड किसी के साथ, तो वो जो है प्राइस इन इलास्टिसिटी जो है कम्स इन टू प्ले. पीपल वैल्यू इट मोर एंड दे यू नो डू नॉट वॉन्ट टू ट्राई आउट एनी अदर ब्रांड. उसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे मैरियट होटल्स जो हैं दे आर ट्रू टू देयर हॉस्पिटैलिटी, ठीक है ना, तो दे टेक केयर ऑफ देयर कस्टमर्स सो वेल के जो लोग हैं दे डू नॉट वॉन्ट टू गो एंड स्टे एट एनी अदर प्लेस, दे वुड ऑलवेज गो एंड स्टे विद मैरियट होटल. जिन दिनों इस्लामाबाद में मैरियट होटल रेनोवेशन में था, वो जो एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ था जिसमें वहां पे बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, तो लोगों को बड़ी मुश्किल हुई थी जो मैरियट में ठहरा करते थे. और ये देखा सोचा जाता था कि जी उनका जो बिजनेस जो है वो काफी खराब हो गया है, लेकिन इवेंचुअली देखा ये गया कि जो कस्टमर्स पहले उनके साथ ठहर रहे थे वो अब दोबारा जाके उनके साथ ठहरने लग गए. दे डोंट वॉन्ट टू गो एनी प्लेस एल्स बिकॉज द टाइप ऑफ सर्विस दैट दे गिव दे आर नॉट सेटिस्फाइड विद यू नो एनी अदर प्लेस. अब अगर आप जो ब्रांडिंग मॉडल्स हैं अगर आप उनको देखें, तो उसमें जो है कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि यहाँ पे जो है कंपनी जो है अगर ब्रांड को डोमिनेट कर रही है तो उसमें क्या एग्जाम्पल्स आती हैं. कंपनी जो है अगर वो कंपनी और ब्रांड इक्वल हैं तो वो क्या एग्जाम्पल्स हैं जो यहाँ पे हैं. और फिर कुछ जगह पे ब्रांड्स जो हैं वो डोमिनेट करते हैं कंपनी को, वो जो है लोग कंपनी को नहीं जानते हैं ब्रांड्स को जानते हैं. और तो पहला वाला है कंपनी डोमिनेट ब्रांड. इसका मतलब ये कि कंपनी का नाम जो है वो ज़्यादा स्ट्रांग है, ब्रांड का नाम इतना स्ट्रांग नहीं है, ठीक है. उसमें अमेरिकन एक्सप्रेस, BMW, कोलगेट, डिज्नी, जनरल इलेक्ट्रिक, IBM, लॉरियल, सोनी, हॉलीडेन, ये सारे के सारे जो हैं ये कंपनी नाम है, ठीक है ना. तो उन्होंने जो है कंपनी के नेम्स को ही लेके वो प्रोडक्ट के नेम्स के साथ उन्होंने अटैच कर दिया. सो कंपनी जो है डोमिनेट्स द ब्रांड, ठीक है. अमेरिकन एक्सप्रेस के कार्ड्स एंड अमेरिकन एक्सप्रेस बैंक कोई नहीं जानता, वो अमेरिकन एक्सप्रेस को सब जानते हैं, ठीक है जी. इसी तरह BMW मोटरसाइकिल्स जो हैं, तो उन्होंने क्योंकि वो कार्स में थे, वो BMW कार है, उसको उन्होंने उसी BMW को कैरी किया और मोटरसाइकिल में भी जाकर उन्होंने अटैच कर दिया. कोलगेट जो है, कोलगेट पाम ऑलिव कंपनी है, तो उन्होंने जो टूथपेस्ट है उसके पास दे डू नॉट हैव यू नो अ नेम फॉर अ टूथपेस्ट, सो उन्होंने इसको कोलगेट टूथपेस्ट कर दिया. एंड पाम ऑलिव सोप जो है वो अलग, तो वो भी एक है. फिर डिज्नी जो है उन वो मूवीज़ हैं तो वो अलग. जनरल इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस, जनरल इलेक्ट्रिक इज़ इनटू मेनी थिंग्स और वहाँ पे वो GE आप देखते हैं, ठीक है ना. IBM जो है वो टेक्नोलॉजी है कंपनी है, तो वो जो है दे डू नॉट हैव अ सेपरेट नेम, वो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स दैट इज़ IBM, वो इसी तरह यूज़ होता है. लॉरियल जो है कॉस्मेटिक्स, तो यहाँ पे जो है कंपनी का नाम वो डोमिनेंट है. सेम इज फॉर यू नो हॉलीडे इन एंड सोनी. अब यहाँ पे जो है कंपनी एंड ब्रांड दे आर बोथ इक्वल. कंपनी का नाम भी लोग जानते हैं और ब्रांड का नाम भी जानते हैं अलग से, सो वो दोनों जो है साइड बाय साइड चलते हैं. एंड हाउजर बॉश कंपनी का नाम है, बडवाइजर जो है उनकी बडवाइजर ब्रांड है. कैम्बल सूप इज़ द कंपनी, गोडीवा जो है वो उनका ब्रांड है. क्राइसलर इज़ द कंपनी, जीप उनका ब्रांड है. इस तरह एस्टी लॉडर, क्लिनिक, क्राफ्ट, मैक्सवेल हाउस, पेप्सिको, माउंटेन ड्यू, टाइम वार्नर, वार्नर ब्रदर्स, 3M, स्कॉच टेप, मैरियट, कोर्टयार्ड. सो यहाँ पे ब्रांड एंड कंपनी बोथ आर गोइंग हैंड इन हैंड. देन ब्रांड इज़ नाउ यू नो डोमिनेटिंग द कंपनी. लोगों को कंपनी का नाम नहीं पता उन इन दैट रिस्पेक्ट, जो जो ब्रांड्स हैं उनके हवाले से वैसे ज़रूर पता होगा, लेकिन उनको ये नहीं पता होगा कि
वो ब्रांड जो है ये किस कंपनी का है। तो स्कॉल है, एम्बेव का, कॉलरिज होटल है, सवॉय का, सवॉय के अपने सवॉय होटल के नाम से भी एक अलग ब्रांड चलता है, ठीक है जी। क्रेस्ट जो है वो प्रॉक्टर एंड गैम्बल का, तो लाइक लोग क्रेस्ट का जानते हैं, प्रॉक्टर एंड गैम्बल। हेल्दी चॉइस, हिडन रैंच वैली वैली सॉरी हिडन वैली रैंच, क्लिनिक्स, मालब्रो, एमसीए रिकॉर्ड्स, रैंगलर, ठीक है ना। तो यहाँ पे ब्रांड्स स्ट्रांग हैं। तो सक्सेसफुल ब्रांड्स के, दे डोंट जस्ट सेल प्रोडक्ट्स, ठीक है जी। दे कम्युनिकेट वेरी क्लियर वैल्यूज, दे स्ट्रेच अक्रॉस अ नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, अटैच टू कंज्यूमर नॉट प्रोडक्ट्स, एंड इंडिविजुअलाइज रिलेशनशिप्स। वो प्रोडक्ट पर जरूर फोकस है, लेकिन दे आर मोर इन टू मेकिंग रिलेशनशिप्स विद द कंज्यूमर, ठीक है ना। वैल्यूज जो हैं वो दे आर वेरी क्लियर, और वो प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहे हैं, वो ब्रांड की बात कर रहे हैं, सर्टन डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है जी। और उनकी हर एक के साथ एक इंडिविजुअल रिलेशनशिप जो है वो उस पे काम करते हैं, ठीक है। दे अलाउ कंज्यूमर्स टू क्लियरली आइडेंटिफाई एंड स्पेसिफाई प्रोडक्ट्स विच जनरली ऑफर एडेड वैल्यू, वन। दे डीप रिस्पेक्ट फॉर द वे प्रोडक्ट फिट्स इन टू कंज्यूमर लाइव्स, विच इज द कोर ऑफ देयर सक्सेस, ठीक है ना। वो रिस्पेक्ट करते हैं कि जो प्रोडक्ट है वो किस तरीके से कंज्यूमर की लाइफ को उसमें फिट होती है, और यही उनका कोर है, यही उनके सक्सेस फैक्टर है उस ब्रांड का, ठीक है ना। जो पावरफुल ब्रांड्स हैं, अब जो है मकसद लोगों का एक लाइफस्टाइल बन गया है। मकसद पहले जो है वो लोग समझते थे कि जो स्नीकर्स हैं, रनिंग शूज हैं, वो आप आम हालात में पहन के नहीं जा सकते, बट नाउ पीपल फील प्राउड, यू नो, दे फील इट्स अ, यू नो, देयर वे ऑफ लाइफ। तो आप देखेंगे कि उनको, कि उन्होंने अपना वही जॉगर्स या स्नीकर्स पहने हुए होते हैं, और वो एक आम ट्राउजर के नीचे भी वो पहन के कहीं चले जाते हैं। दे आर नॉट बॉदर्ड कि जो है वो कैसे लग रहे। नहीं तो पहले लोग वो फॉर्मल शूज़ वगैरह सोच रहे होते थे पहनने के लिए, तो लोग कहते थे कि यार ये अच्छे भले जूते, इनमें क्या बुराई क्या है। तो अब वो जो है, टाइम्स हैव चेंज, तो उन्होंने जो लोगों का जो लाइफ स्टाइल है वो ही ब्रांड्स की वजह से थोड़ा सा चेंज हो गया, ठीक है ना। अब लोग जो है जीन्स के ऊपर कोट पहन लेते हैं, गिविंग यू नो अ सेमी फॉर्मल लुक, दे आर कंफर्टेबल येट दे लुक एलिगेंट, ठीक है ना। हर वक्त जो है वो टाई और प्रॉपर शर्ट और जो है ना ड्रेस पैंट और उसके ऊपर कोट पहनने की जरूरत नहीं। मकसद तो वो जो है, दिस इज द पावर ऑफ द ब्रांड, के मकसद उसने जो है उनको जो है एक फ्रीडम दे दी है हाउ टू ड्रेस अप विदाउट लुकिंग बैड। यू नो पीपल, यू नो गिव अ फैशन स्टेटमेंट लाइक दिस। तो दिस इज द कोर ऑफ द सक्सेस ऑफ एनी पावरफुल ब्रांड, कि वो लोगों को एम्पावर कर देता है टू लिव देयर लाइफ द वे दे फील एंड फील कॉन्फिडेंट अबाउट इट। तो इस रिलेशनशिप से क्या इन रिटर्न आता है? लॉयल्टी, एंड जो सोशल चेंजेस हैं गोज इन टू द फेवर ऑफ द ब्रांड। अब इंटर ब्रांड की तरफ से असेसिंग ब्रांड पावर, वो कैसे असेस करनी है कि ब्रांड वेट क्या है, ब्रांड लेंथ क्या है, ब्रांड ब्रेथ क्या है, ब्रांड डेप्थ क्या है, विच इज द पावर, ठीक है ना। आपका रिकॉल, रिकग्निशन, इमेजरी, जजमेंट, ठीक है ना, फीलिंग, ये सारी चीजें जो हैं इस ब्रांड पावर के अंदर आ जाती हैं। वी हैव यू नो स्टडीड दिस मेनी टाइम्स ओवर एंड ओवर अगेन। आज फिर ये दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, रिकॉल, रिकग्निशन, इमेज, जजमेंट, ये ठीक है ना, परफॉर्मेंस, ये सारी चीजें जो हैं गिव्स पावर टू द ब्रांड, बिकॉज इट इज फॉर्मिंग अ रिलेशनशिप विद इट्स कस्टमर्स।
सो ब्रांड पावर में क्या कहता है जी, ब्रांड वेट। ब्रांड वेट क्या कहता है जी, द इन्फ्लुएंस और डोमिनेंस दैट अ ब्रांड हैज ओवर इट्स कैटेगरी और मार्केट, मोर देन जस्ट मार्केट शेयर। बिकॉज जो वो माइंड सेट की बात आ रही है, ठीक है ना, कंज्यूमर के माइंड में जो भी उसकी वैल्यू है, परसेप्शन है, वो जो है आपको ये ब्रांड वेट दे रही है। इट्स नॉट जस्ट कि आपका जो है वो मार्केट शेयर ज़्यादा है, लेकिन वो आपको जो इन्फ्लुएंस जो आप कर रहे हैं कंज्यूमर के माइंड को और उसके डिसीजन मेकिंग को, वो इसका ब्रांड वेट है, विच प्लस योर मार्केट शेयर। ब्रांड लेंथ इज द स्ट्रेच और एक्सटेंशन दैट द ब्रांड हैज अचीव्ड इन द पास्ट और इज लाइकली टू अचीव इन फ्यूचर, स्पेशली आउटसाइड इट्स ओरिजिनल कैटेगरी। तो अब हमने सूफी की बात की थी, तो सूफी की जो ओरिजिनल कैटेगरी है वो कुकिंग ऑयल है, बट नाउ यू नो इट इज स्ट्रेचिंग इन टू डिफरेंट, कोला में भी आ गया, बेवरेजेज में, एंड देन प्रोसेस्ड फूड में आ गया। सो टू न्यू कैटेगरीज जो हैं, दे हैव वेंचर्ड इन टू टू न्यू कैटेगरीज। सिमिलरली आप और बहुत सारे ब्रांड हैं जिनको आप में देख सकते हैं, लाइक प्रॉक्टर एंड गैम्बल एंड लीवर ब्रदर्स आर ऑलरेडी यू नो इन टू डिफरेंट कैटेगरीज। दे हैव गॉट स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट्स जिनको हम SBUs कहते हैं, जो ऑपरेट कर रहे हैं, एंड दे आर अर्निंग गुड प्रॉफिट फॉर द ब्रांड। ब्रेथ क्या कहती है जी, ब्रेथ ऑफ द फ्रेंचाइज दैट द ब्रांड हैज अचीव बोथ इन टर्म्स ऑफ एज स्प्रेड कंज्यूमर टाइप्स एंड इंटरनेशनल अपील। तो जो है ब्रेथ जो है वो क्या है कि आपने जो है एक जो लेवल अचीव किया है विद टर्म्स ऑफ एज, कंज्यूमर टाइप्स जो डिफरेंट, ठीक है ना, और इंटरनेशनल अपील जो आपने गैदर की है, वो आपकी ब्रेथ में आ जाती है। एंड डेप्थ इज द डिग्री ऑफ कमिटमेंट दैट द ब्रांड हैज अचीव्ड अमंग इट्स कस्टमर बेस एंड बियॉन्ड, द प्रॉक्सिमिटी, द इंटीमेसी एंड द लॉयल्टी फेल्ट फॉर द ब्रांड। तो लोग जो हैं वो किस तरीके से उसके बारे में उसको किस तरह रिकॉग्नाइज करते हैं, उसके साथ किस तरह रिलेट करते हैं, ठीक है ना, और कितना लॉयल हैं वो उस ब्रांड के साथ, इज द डेप्थ। तो वही रिकॉल एंड रिकग्निशन यहाँ पे आ गई। सो ऑल ऑफ दिस कंबाइंड इज गिविंग यू ब्रांड पावर, ठीक है जी। अब पावर ब्रांड एंड मास्टर ब्रांड ये क्या चीजें हैं, मैनिफेस्टेशन ऑफ ब्रांड एसेंस, वॉट डज दिस ब्रांड स्टैंड फॉर, वॉट आर यू नो इट्स पिलर, वॉट इज इट्स मिशन और विजन। फिर द टर्म यूज टू अप्लाई ओनली टू ओवर रीचिंग फैमिली ब्रांड। तो पावर ब्रांड या मास्टर ब्रांड में जो है एक एग्जाम्पल नेस्ले की भी है, क्योंकि नेस्ले जो है इज अ फूड कंपनी एंड इट इज यू नो ट्राइंग टू केटर टू डिफरेंट कैटेगरीज, मकसद वो ब्रेकफास्ट सीरियल से लेके यू नो इवनिंग मील तक वो आपकी लाइफ को कंट्रोल करने की फिक्र में रहते हैं, ठीक है। सो इट हैज़ अ सर्टन इन्फ्लुएंस इन योर लाइफ। तो वो कैचअप्स भी हैं, तो जूसेस भी हैं, तो सीरियल्स भी हैं, तो नूडल्स हैं, मिल्क है, क्रीम है, बटर है, ये सारी चीज़ें जो हैं आपके लिए एवरीडे लाइफ में ये यूज होने वाली हैं। पानी है, ठीक है ना, कन्फेक्शनरी है जिसमें चॉकलेट्स वगैरह भी है। सो नेस्ले इज ट्राइंग टू यू नो कवर ऑल दी एस्पेक्ट्स सो दैट यू नो इट रिमेन्स रेलिवेंट टू यू इन एवरी कैटेगरी। जब भी आपको कहीं भूख लग रही हो तो यू आर लुकिंग फॉर समथिंग विच इज मेड बाय नेस्ले, ठीक है। अब इट नाउ अप्लाइज टू एंटायर कंपनीज दैट रैली अराउंड अ सिंगल ब्रांड एंटिटी, फोकस ऑन एंटायर वैल्यू प्रोपोजिशन रादर देन सिंगल प्रोडक्ट्स फंक्शनैलिटी, ठीक है। सो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जी इट नाउ अप्लाइज टू पूरी कंपनी के ऊपर, ठीक है ना, एक खाली ब्रांड की बात नहीं हो रही है। सो वो प्योर लाइफ नहीं है या मैगी नहीं है, ठीक है, माइलो नहीं है, ये इट इज नेस्ले। तो यहाँ पे जो मास्टर ब्रांड है यानी जो अम्ब्रेला ब्रांड है इज नाउ नेस्ले। इसी तरह प्रॉक्टर एंड गैम्बल है, इसी तरह लीवर ब्रदर्स है, ठीक है, लॉरियल है, ये डिफरेंट ब्रांड्स हैं, एस टी लॉडर है,
ये जो है डिफरेंट ब्रांड्स वर्किंग टू एज एम्ब्रेला टू डिफरेंट अदर ब्रांड्स केटरिंग टू द नीड्स ऑफ कंज्यूमर्स मेकिंग देमसेल्व्स मोर विजिबल. फिर ब्रांडिंग द कॉरपोरेशन. अब ब्रांड्स जो हैं वो खाली प्रोडक्ट्स नहीं है, वो कंपनीज भी हैं. तो फोर्ड है, IBM है, सोनी है, जनरल इलेक्ट्रिक है, बोइंग है, ठीक है ना. दीज आर ऑल यू नो कंपनीज. मैरियट है. सो दीज आर ऑल कंपनीज, दीज आर नॉट जस्ट प्रोडक्ट्स. अब क्या जरूरत हो गई कि वो कहते हैं कि मार्केटिंग जो है वो क्यों रीफोकस हो गई है अपना जो है कॉर्पोरेट ब्रांड्स के ऊपर, ठीक है ना. इसलिए कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जो कॉरपोरेशंस हैं वो भी तो डाइल्यूट होने लग गई हैं, बिकॉज दे हैव वेंचर्ड इनटू सो मेनी अदर यू नो बिजनेसेस. सो इट इज वेरी मच नेसेसरी कि आप जो है अपनी मार्केटिंग एफर्ट जो है वो कॉर्पोरेट ब्रांडिंग की तरफ भी करें, ताकि जो है ना पीपल शुड रिमेन फोकस, दे शुड नो कि हु स्टैंड्स बिहाइंड यू नो देयर ब्रांड्स, हु इज यू नो गोना लुक आफ्टर यू, ठीक है. अब जो है वो जो कुछ जो कॉरपोरेशंस हैं वो भी क्योंकि वो अपने जो उनका जो फोकस है वो थोड़ा सा चेंज हो रहा था, तो उस फोकस को चेंज जैसे हुआ है तो उन्होंने कोशिश कर रहे हैं वो कि अपने आप को रीब्रांड करके जो वो कंज्यूमर माइंडसेट है उसके अंदर अपने आप को एस्टैब्लिश कर सकें. तो कॉस्ट ऑफ क्रिएटिंग एंड सपोर्टिंग प्रोडक्ट ब्रांड्स हैज़ बिकम प्रोहिबिटिव. $1 billion टू डेवलप अ ब्रांड अक्रॉस US इकोनॉमिक यूरोपियन काउंसिल और यूरोपियन यूनियन एंड फार ईस्ट, ठीक है. तो एक ब्रांड को सपोर्ट करते हुए या उसको क्रिएट करते हुए $1 billion का खर्चा आ जाता है, जो कि यूरोप में, अमेरिका में और फार ईस्ट में तकरीबन इतना कंबाइंड इतने पैसे लग जाते हैं. तो वो जो है बजाय इसके कि एक नया ब्रांड बनाया जाए और उसको इस तरह किया जाए, तो वाई नॉट यू नो कि एक कॉर्पोरेट ब्रांड जो है उसको बना लिया जाए, ताकि उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी और उसके साथ फिर जो भी आप प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करेंगे वो ऑटोमेटिकली यू नो वो उसकी क्योंकि मिल्कियत होगी. दिस इज वॉट दे थिंक, ठीक है. बट इट सम ऑप्ट फॉर इट एंड सम डू नॉट. जैसे GE, सोनी एंड मोटोरोला, ये जो है ये दे बिलीव कि वो कॉर्पोरेट ब्रांड को स्ट्रांग करो, ताकि जो है ऑटोमेटिकली उस कॉर्पोरेट ब्रांड को लोग फॉलो करें और प्रोडक्ट को खरीद लें, ठीक है ना. तो वो उसकी जो एक वजह है वो यही है कि जी हाई कॉस्ट ऑफ ब्रांडिंग, ठीक है ना. फिर इससे रिटेल की जो पावर है वो भी इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि वो उनको पता चलता है कि एक कॉर्पोरेट है वो विच इज बिहाइंड दिस प्रोडक्ट, ठीक है ना. इट्स नॉट जस्ट द ब्रांड. कल को इट वुड नॉट जस्ट फेड अवे, द कंपनी वुड स्टैंड बिहाइंड यू नो इट्स प्रोडक्ट. तो जो आपके लाइसेंसिंग इश्यूज हैं, पेटेंट्स के इश्यूज हैं, वो सारे के सारे रिजॉल्व हो जाएंगे. तो लाइसेंसिंग के इश्यूज, पेटेंट के इश्यूज, ठीक है ना, वारंटीज, ये सारी चीजें जो हैं वो आपके लिए रिजॉल्व हो जाती हैं, और आपका जो जो एक इनिशियल कैपिटल इन्वेस्टमेंट है वो मिनिमाइज हो जाती है, ठीक है. और ट्रेडिशनल जो ब्रांड मैनेजमेंट है वो उनका ख्याल है कि वो इज नॉट एज इफेक्टिव एंड एफिशिएंट. और नाउ दे फोकस मोर ऑन द वैल्यू चेन, ठीक है. तो उस वैल्यू चेन को जब आप देखते हैं तो मकसद एक ही ब्रांड या अम्ब्रेला के अंडर सारी प्रोडक्ट्स जो हैं वो लॉन्च हो जाती हैं. तो दे ऑल बिकम यू नो वन बिग फैमिली, rather than giving you know separate identity to its brands and then standing out. तो उसमें जो है तो थोड़ा सा इशू रहता है. तो अब जो ब्रांड रिलेशनशिप स्पेक्ट्रम में क्या कहता है कि मास्टर ब्रांडिंग द कॉरपोरेशन एनहेंसेस ब्रांड क्लैरिटी, ठीक है. वो जो है ब्रांड की प्रायोरिटीज को क्लियर करता है और जो है उसका अपना इमेज भी क्लियर होता है. एम्प्लॉयज जो हैं दे आर ऑल्सो क्लियर, एज वेल एज यू नो द कस्टमर्स आर ऑल्सो क्लियर एज टू वेयर दिस रिलेशनशिप इज गोना टेक देम, ठीक है. एक सिनर्जी आ जाती है, ज्यादा अवेयरनेस आ जाती है,
ठीक है ना, तो लोगों का जो ट्रस्ट फैक्टर है वो इंक्रीज कर जाता है। और फिर जो है आप जो कॉर्पोरेट ब्रांड की जो बैनर है ना स्ट्रैटेजीज, वो लेवरेज करते हैं इन जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स जो आपने इशू की होती हैं या बना के मार्केट में रखी होती हैं, उससे जो है फिर एक बेहतर सिनर्जी आ जाती है। अब क्या है कि जो उसका बेनिफिट है कॉर्पोरेट ब्रांडिंग का, वो ये है कि एवरी मार्केटिंग डॉलर बेनिफिट्स ईच वन ऑफ द कंपनीज डिवीजन एंड प्रोडक्ट्स। ठीक है, अब आप जो है क्योंकि कॉर्पोरेट उसमें ब्रांडिंग में बिलीव कर रहे हैं, तो इसलिए आपका जो बेनिफिट है वो हर प्रोडक्ट को होता है, ना कि सिर्फ किसी एक खाली प्रोडक्ट को हो। ठीक है, इसमें जो है एम्प्लॉयज भी इंस्पायर्ड होते हैं, स्टेक होल्डर्स भी जो हैं और बिजनेस पार्टनर्स जो हैं वो भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं और इंस्पायर होते हैं सारे सिलसिले से। जो सप्लायर और वेंडर की रिलेशनशिप है वो भी बेहतर होती है, ठीक है, और वो लॉन्ग टर्म होती है। फिर जो गुडविल जनरेट होती है वो पब्लिक सपोर्ट में बहुत काम आती है, और जो है पब्लिक रिलेशनिंग में भी बहुत काम आती है इन टर्म्स ऑफ क्राइसिस, क्योंकि क्राइसिस किसी वक्त भी क्रिएट हो सकती हैं। अगर आप जो है वो एक बिग कॉर्पोरेट नेम जो है उसको इन्हेंस कर रहे हैं, तो वो आप पीआर एक्टिविटी जो है वो आपके लिए आसान हो जाती है, और जो है ऑटोमेटिकली गुडविल जो है वो क्रिएट करती है टुवर्ड्स द कंपनी। अब जो नई प्रोडक्ट्स या एक्सटेंशंस जब आती हैं, तो वो एक तो ये कि दे आर चीपर एंड क्विकर इन टर्म्स ऑफ यू नो मॉनेटरी, जो बेनिफिट है वो कंपनी को जाता है, क्योंकि जो है रिलेशनशिप ऑलरेडी उनकी सप्लायर्स के साथ अच्छी होती है, फेवरेबल होती है, गुडविल जो है वो इंक्रीज हुई हुई होती है, तो कोई भी एक्सटेंशन लेके आने में उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। एक तो ये कि वो जल्दी आ जाती है मार्केट में, और वो उसकी जो कॉस्ट है वो कम होती है। फिर आपका लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक फोकस होता है, क्योंकि आपने कॉर्पोरेट को आगे लेके जाना, आपने उस कल्चर को जो है आगे डेवलप करना है, ना सिर्फ के उस प्रोडक्ट को करना है जो आपने मार्केट में दी है। और आपकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बेहतर हो जाती है, आपके लिए मजीद आप वैल्यू क्रिएशन करते हैं। वो अलग बात है कि अगर इकोनॉमिक डाउन टर्न है, आप मुल्क के अंदर कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं हो रही है, और तो फिर जो है यू एंड अप इन टू ट्रबल, बिकॉज जब कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी नहीं मुल्क में, यू नो एवरीथिंग इज स्टैंड स्टिल, तो फिर ब्रांड कुछ भी कर ले एक सर्टन टाइम तक तो वो उसको सस्टेन कर सकता है सारी चीज़ को, लेकिन फिर जो है लोग वो चीपर ऑल्टरनेट जो है वो देखना शुरू कर देते हैं, बिकॉज दे डू नॉट हैव द बाइंग पावर। और यही वजह है जो अभी आपने पिछले दिनों जो इकोनॉमिक बर्नआउट हुआ था थ्रू आउट द वर्ल्ड, तो आपने देखा कि लोग जो हैं घरों से बाहर आ गए हैं, उनके घर जो हैं वो बैंकों ने मॉर्गेज जो थी हुई हुई थी तो उन्होंने टेक ओवर कर लिए हैं, और वो दोबारा उनको बेच रहे हैं। तो ये जो है फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो अमेरिका ने भी देखा, यूरोप ने भी देखा, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस यू नो एक्सटेंडेड जो वॉर्स हुई हैं उसमें इतना पैसा जो है वो ज़ाया हुआ। हमारे मुल्क में भी अगर आप देखें तो चीज़ें की कीमत तो बढ़ती जा रही है और इन्फ्लेशन बढ़ती जा रही है, लेकिन देर इज़ नो यू नो प्रोडक्शन साइड जो है वो ज़ीरो है बिल्कुल, और उसकी वजह से अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी कुछ भी नहीं है, और हमने टेक्नोलॉजिकली भी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं की है कि हमारी जो प्रोडक्शन लेवल है वो ही बढ़ जाए। जो ग्रोथ रेट है वो इज़ नेक्स्ट टू ज़ीरो, नेगलिजेबल है, तो कहाँ से ये इन्फ्लेशन ख़त्म होगी और कहाँ से अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म होगी? तो देर इज समथिंग यू नो ड्रास्टिक नीड्स टू बी डन इन ऑर्डर टू गेट द इकोनॉमी ऑन ट्रैक। किस किस्म की मुश्किल आ सकती हैं ये सारी बातें करने के लिए, अटेन करने के लिए, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन जो है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती हैं, इट इज़ नॉट एज ईजी, एक डिफरेंट इन्वायरमेंट में वो काम कर रही होती हैं। तो सबसे पहले ये कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर को और उसके कल्चर को समझना बहुत ज़रूरी होता है, और क्योंकि कॉरपोरेशन के साथ जो है डिफरेंट किस्म के लोग अटैच्ड होते हैं, खाली जो है कंज्यूमर ही नहीं होता, तो वो जो उनका जो कम्युनिकेशन है
वो ज़रा थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होती है, हर एक को ज़रा बड़ा सोच समझ के हैंडल करना पड़ता है। ठीक है, जो बिजनेसेस हैं उसमें क्या है कि क्योंकि आपका फोकस कम होता है तो इट इज़ मच ईजियर फॉर यू कि आप अपनी एक रेपुटेशन बना लें और एक इमेज बना लें। लेकिन जब कॉरपोरेट की बात आती है तो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, बिकॉज उसमें कोई एक प्रोडक्ट की बात नहीं हो रही, मकसद वो तो पूरी एक ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है। फिर आप जो है टॉप मैन को रोज मीटिंग रूम में या बोर्ड रूम में बुला के जो है छोटी छोटी बातों के लिए नहीं घसीट सकते। उसको जो है उसकी एक लीडरशिप, जो सीईओ है कंपनी का, जो जो प्रेसिडेंट है कंपनी का, उसका एक अपना लीडरशिप रोल है। वो जो है ही इज़ लुकिंग एट यू नो द ब्रॉडर प्रस्पेक्टिव, ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में बात कर रहा होता है, क्योंकि वो जो है वो पूरी दुनिया पे उसका फोकस होता है, और जो है उसके कंपटीशन को भी वो वॉच कर रहा है, वो जो है स्टॉक्स को भी देख रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी को भी देख रहा है, ठीक है ना, ऑपरेशंस को भी देख रहा है। तो वो जो है फॉर पेटी थिंग्स यू कैन नॉट इन्वॉल्व हिम। और लोग जो है वो क्या करते हैं कि उनकी कोशिश होती है कि सीईओ का मैक्सिमम टाइम जो है वो उनके साथ गुजरे, ताकि जो है उसके मुंह से वो सुन लें एक दफ़ा कि जी वो क्या चाहता है, और फिर वो उसको फॉलो करें। हालांकि सीईओ का काम जो है वो उसको कंपनी को एक डायरेक्शन देने का है, और उसको फिर ऑब्जर्व करने का कि लोग उसमें काम किस तरह कर रहे हैं, ठीक है ना, वो डेलीगेट कर देता है चीज़ों को। लेकिन देखा ये गया है कि लोग जो है वो सीईओ को इतना इन्वॉल्व कर देते हैं कि वो हर काम में खुद ही इन्वॉल्व हुआ होता है, और फिर गड़बड़ हो जाती है। इसमें जो है हर आदमी जो है वो इतना सक्सेसफुल नहीं होता। जैसे जीई का जो सीईओ था जैक वेल्श, उसको एक आदत थी कि वो हर आदमी से जाके जरूर मिलता था। जितने लोग जीई में काम करते थे ना, वो उनसे सबसे जाके मिलता था, उनसे बात करता था और देखता था, और फिर जो है ना फीडबैक लेता था। इसी तरह रिचर्ड ब्रांसन है, वर्जिन ग्रुप के जो सीईओ और प्रेसिडेंट है, वो जो है वो हर आदमी से जाके मिलता। तो वो जो है एंड वो जो उनकी जो विजन थी और जो काम करने का तरीका था वो डिफरेंट था, बट इट इज़ नॉट यू नो द सेम फॉर एवरीबडी। सो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, और फिर जो वो कम्युनिकेशन है वो उसमें जितने लेवल ज़्यादा होते जाएंगे उतना ही मैसेज डिस्टॉर्ट होता चला जाएगा। जापानीज कंपनीज जो हैं वो इसलिए कामयाब है कि उसमें टॉप डाउन और बॉटम अप जो हैं दोनों कम्युनिकेशन जो है वो साथ साथ चलती रहती है। जो वो जो है जो लाइन पे जो लेबर काम कर रही है वो उसकी प्रॉब्लम को जो है वो देख रहे होते हैं, ताकि जो है अगर उसकी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी तो बाकी जो चीज़ें हैं वो भी ठीक हो जाएंगी। अगर उसकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होती है तो फिर एक अनसेटिस्फाइड एम्प्लॉय होता है, जिसकी वजह से जो है वो प्रॉब्लम्स बाद में एक्यूमुलेट होती रहती हैं, जो कि बाद में कंपनी का इमेज भी टार्निश करती हैं और ब्रांड का इमेज भी टार्निश करती हैं। तो फिर जो है और ज़्यादातर लोग जो हैं वो क्या करते हैं, वो फाइनेंस वाले जो लोग होते हैं ना, वो उनको समझदार समझते हैं, वो समझदार होते हैं नो डाउट, ठीक है, लेकिन वो जो है ऑन ग्राउंड जो है उनको नहीं पता कि उन्होंने क्या करना है, ठीक है। तो उन्होंने कभी मार्केट में जाके काम नहीं किया होता, उन्होंने तो एक डेस्क के ऊपर बैठ के काम करते हैं, तो उनको नहीं पता होता। जो मार्केटिंग वाले लोग होते हैं वो मार्केट में जाते हैं, कंज्यूमर के साथ कांटेक्ट में होते हैं, वो जो है उनके पास खबरें होती हैं, उनको पता होता है कि क्या मार्केट में हो रहा है या होने वाला है। तो दे आर द बेस्ट पीपल के जिनको बुला के जो है ना आपको फीडबैक लेनी चाहिए, लेकिन जो है वो नहीं होता। तो वो फिर उसमें जो है ये एक बड़ी प्रॉब्लम है कि आपके जो मशीर हैं वही दूसरे डिपार्टमेंट से हैं, जिनको जो है इतनी बैकग्राउंड नहीं है उनको। वो जो है स्टॉक एक्सचेंज की तो नॉलेज होगी, लेकिन बाकी नॉलेज जो है वो उनके पास नहीं होती। अब कुछ एग्जांपल्स ऑफ मास्टर ब्रांड्स जो है वो आपको बतानी है। अब डिफरेंट आउटकम्स रिजल्ट फ्रॉम द मार्केटिंग ऑफ प्रोडक्ट बिकॉज ऑफ इट्स ब्रांड नेम। ब्रांडिंग में जो प्रोडक्ट और सर्विस की जो है ना आउटकम्स वो डिफरेंट होती हैं, वो ब्रांड नेम की वजह से होती हैं, एलिमेंट्स की वजह से होती हैं, आइडेंटिफिकेशन की वजह से होती हैं,
और क्या हो सकता है? ब्रांड इक्विटी, कॉमन डिनोमिनेटर टू इंटरप्रेट द पोटेंशियल इफेक्ट्स एंड ट्रेड ऑफ्स ऑफ वेरियस स्ट्रेटजीज एंड टैक्टिक्स, कॉमन डिनोमिनेटर फॉर असेसिंग द वैल्यू ऑफ द ब्रांड, लोगों के दिमाग में क्या वैल्यू है उस ब्रांड की, ठीक है ना। तो ये आपकी इक्विटी है, जो ट्रेड ऑफ्स आप मतलब लोग आपकी क्वालिटी के ऊपर जाते हैं या आपकी प्राइस के ऊपर जाते हैं, लोग आपके टेस्ट के ऊपर आते हैं या प्राइस के ऊपर आते हैं, लोग आपके जो है पैकेजिंग के ऊपर आते हैं या आपके जो बेनिफिट्स हैं उस पे आते हैं, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें आती हैं। तो ब्रांड इक्विटी क्या कहती है कि जी फंडामेंटली स्ट्रेसेस द इंपॉर्टेंस ऑफ द रोल ऑफ द ब्रांड इन मार्केटिंग स्ट्रेटजीज, मार्केटिंग इफेक्ट्स यूनिकली एट्रीब्यूटेड टू द ब्रांड, रिप्रेजेंट्स द एडेड वैल्यू एंडोर्ड एज रिजल्ट ऑफ पास्ट मार्केटिंग इन्वेस्टमेंट्स। ये सारी बातें हमने पहले भी की हुई हैं, मतलब दिस इज जस्ट अ रेपिटेशन एंड यू नो द वर्ड्स हैव चेंज्ड। अगर आप जो है देखेंगे जो नोट्स अवेलेबल हैं आपके पास, वो उनको जो बुक है आपके पास उसको, तो आपको जो है एहसास होगा कि ये वो सारी चीज़ें जो हैं ये हम पढ़ चुके हैं, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है, दिस इज ऑल यू नो ओल्ड स्टफ लेकिन सेड इन अ न्यू वे, एंड इट इज़ द ब्रिज बिटवीन पास्ट एंड द फ्यूचर पॉसिबिलिटीज। इसके साथ स्टूडेंट्स आज का ये लेक्चर हम ख़त्म करते हैं, इसको इसी डिस्कशन को हम आगे लेके चलेंगे और इसमें मज़ीद ब्रांड इक्विटी पे और ब्रांड मैनेजमेंट पे बात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।